साथियों नमस्कार, मैं वंदना राजपूत। आज आप लोगों के बीच में ग्राम रजहुआ, जिला सागर, मध्य प्रदेश में हमारी संस्था SLPS वेलनेस प्राइवेट लिमिटेड के प्रोडक्ट की एक बहुत शानदार रिजल्ट लेकर आपके बीच में उपस्थित हुई हूँ। तो चलिए उन्हीं भाई साहब से रूबरू आपको कराते हैं क्या रिजल्ट है, क्या प्रोडक्ट, कौन सा प्रोडक्ट उन्होंने इस्तेमाल किया हुआ था। भाई साहब नमस्कार। आपका नाम बताइए हमारे दर्शकों को। राकेश तिवारी। ये जगह कौन सी है? रजहुआ। अच्छा, ये आपका बेटा है? अच्छा अच्छा, तो इसको क्या समस्या थी? इसको सर्दी खांसी की समस्या थी बहुत साल से। अच्छा, लगभग कितने साल से समस्या थी? 5-6 साल से ज़्यादा समस्या बनी थी। 5-6 साल से इसको सर्दी जुकाम होता था। तो आपने इलाज भी कराया होगा? इलाज हमने बहुत से डॉक्टर से करवाया है। बहुत डॉक्टर से आपको कराया, तो कुछ आराम मिलता था? आराम मिलता था, लेकिन कुछ समय महीने 2 महीने बाद फिर वही स्थिति शुरू हो जाती। अच्छा, महीने 2 महीने बाद में वही समस्या फिर से शुरू हो जाती थी। तो फिर इसको आराम कहाँ से मिला हुआ है? इसको आराम मिला या तुलसी ये ड्राफ्ट। अच्छा अच्छा, आपने ये पंच तुलसी ड्राप यूज कराया है बच्चे को। तो इसको कितने समय से आप यूज करा रहे हो? 3 महीने से रेगुलर यूज कर रहे हैं। अच्छा, 3 महीने से आप रेगुलर इसको यूज कर रहे हो। तो अभी इसकी कंडीशन क्या है? इसको अब आराम है? आराम है। अच्छा अच्छा बेटा, आपको आराम है अब तो नहीं सर्दी होती है आपको? अब नहीं होती है? अच्छा अच्छा, चलिए आप लोगों ने सुना है कि हमारी AWPL के पंच तुलसी ड्राप से आज बच्चे को लगभग 5-6 साल से सर्दी होती थी, जुकाम होता था, बहुत ज़्यादा कंडीशन ख़राब रहती थी, कई जगह उन्होंने इलाज कराया लेकिन आराम नहीं मिलता था। लेकिन मात्र हमारे छोटे से पंच तुलसी ड्राप से आज बच्चा पूरी तरीके से स्वस्थ है। तो अच्छा, आप हमारी संस्था के डायरेक्टर सर को इस प्रोडक्ट, इतने अच्छे उन्होंने प्रोडक्ट्स बनाए, क्या कहना चाहोगे? उनका हम बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे कि जो उन्होंने ये बनाया है, इससे बहुत फ़ायदा हुआ है। अच्छा अच्छा, चलिए थैंक यू सो मच आप सभी लोग। अच्छा, आप एक और आप अपना जो दर्शक आपको देख रहे हैं, आप उनको अपना नंबर बता दीजिए ताकि वो कभी आपसे संपर्क करना चाहें तो आपको फ़ोन कर सकें। मेरा नंबर है 62 68 39 35 60। चलिए दर्शकों, अगर आपको ऐसी कोई भी समस्या है और अगर आप हमारे SLPS के प्रोडक्ट्स लेना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर भी नोट कर लीजिए, 63 98 45 36 63। थैंक यू सो मच।